फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से फ़ोन करते हैं ना, तो फ़ोन करते समय अगर आप आवाज़ जो है ना नहीं आती है आपके फ़ोन से, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप जो लिखा हुआ है, इसे आपको टैप करना है। अब आपको इस पेज में एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब अगले पेज में क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है, स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण फोन करते समय आवाज हमारे फोन से नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे आपको टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर है सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर है ना सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अगले पेज में आपको इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। नीचे आपका पेज आता है, इसमें इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में, और दूसरी बात ये ध्यान रखना है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए तरीके आपको यूज़ करने से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।